अरे ट्यूशन में आए हुए, ट्यूशन में है, ट्यूशन में। भाई फांसा भी नहीं अरे कितना बिरयानी खा लिए कल रात में भाई, पेट दर्द कर रहा है, खाली पाद पे पाद आ रहा है भाई, बहुत पाद रहे हैं भाई। थोड़ा पेट खराब हो गया। भाई इतना जोर से लिफ्ट में पादा कि मेरा चड्डी फट गया। यार लिफ्ट में बोले थे चाइनीज मत खिलाओ भाई, अब बहुत गैस हो गया है, पाद मार दिए लिफ्ट में। भाई वहाँ से यार मम्मी मैंने कहा था मूली के परोठे मत खिलाओ, अब देख लो पेट खराब हो गया है, खाली पाद पे पाद निकल रहा है सुबह से। no.